ये है पूरा नीर वाटरफॉल का आने का रास्ता। यहाँ पे जो मार्केट लगता है इसमें पूरे टैटू, स्पा, अच्छा खाना, मैगी और सब है। टूरिस्ट लोग भी बहुत आ रखे हैं। ये देखो यहाँ पे सारा पहाड़ दिखता है और ये सारा का सारा यहाँ से लेके आगे तक का सारा स्ट्रेट रास्ता है। बहुत थ्रिल वाला रास्ता है और आगे जाके नीर झरना पूरा का पूरा होगा। बोटिंग भी यहाँ पे देखो साइड में हो रही है। ये सारा का सारा ऋषिकेश का है ओवरव्यू।